नैन्सी क्या कर रही है? दवाई ले रही है नैन्सी। ये नैन्सी दवाई ले रही है। अभी भी इसकी खांसी गई नहीं है, अभी थोड़ी थोड़ी खांसी है इसको। हैं तो देखो हंस रही है दवाई लेते कई दिन हो गए इसको बीमार हुए। आई होप 4 दिन हो गए। नो, आई होप इट्स वेल टुडे। अरे देव, क्या गुनगुना रहे हो? मैं बाजार की कर रही हूँ। क्या कर रहे हो? मैं काम कर रहा हूँ। काम कर रहे हो? हाँ। अच्छा, आपको पोएम आती है? ऊपर पंखा, नीचे बेबी, सोते सोते खा ले बेटा मूंगफली में, हम तुम्हारे नाना गए, 2 लाए, एक बिल्ली, एक वही देव की नानी। अरे वाह वेरी गुड। हाँ बेटा, बड़ा शरारती बच्चा है तू। क्या कर रहा है? हैं? काम कर रहे हो? अच्छा, नहीं बेटा अभी चलने दो। नैन्सी कह रही है बंद कर दो नेबुलाइजर को। ठीक है, ओके दोस्तों, बाय बाय। चलो देव बाय करना। नैन्सी बाय करो। ओके।